या देख कौन आया, यलगार। ये मेरी सल्तनत और मैं यहाँ का सुल्तान। यो मैंने कहा सीन गॉड से टाइप में पन्नों पे करता हूँ मुझसे फाइट, मेरे जैसा बनना तुम छोड़ दो भाई, मेरे बाद मेरे जैसा मेरा बाप भी ना कर पाया हूँ मैं शाफिज जैसे कोई खंडर, कलम के दम पे मैं लाऊंगा बवंडर। मेरी दास्तान बड़ी है भयंकर, जो भी सुनता साला डर जाता सुनकर। पैदा होती थी कि भाई की मौत, मैंने हर पल रोते देखा माई कोई बहुत, मेरी कुंडली में बैठा था भाई कोई और, जब कोई नहीं तो साथ माना माई कोई दोस्त था। मेरी 2 लाइन लगे बेटे 100 लाइन लिखी सच्चाई, जब आई नहीं जो लाइन वो टाइम लोने पढ़ते किताब मुझे पढ़ने थे बहुत माइंड। 2019 में मैंने रैप करना छोड़ दिया था, फिर 2021 आया तो सुनो। 21 में सुना मैंने सीधे मौत, फिर पता चला मुझे मैं हूँ पीछे बहुत खड़े, यूट्यूब डाली वीडियो रोज, फिर धीरे धीरे मुझे लगे सुनने लोग। 22 में करा मैंने पहला को लेफ्ट, 23 में करा सीधा लेवल ड्रॉप, 24 में दिए मैंने 2 हिट सॉन्ग, 25 में देखना सर पे क्राउन। मेरा नाम है यलगार, सीधा इंदौर सिटी से, और ये थी मेरी अब तक की कहानी।